हाय दोस्तों, आज बात करते हैं आस्थाकाइन डीएक्स सिरप के बारे में। ये मैनकाइंड कंपनी द्वारा बनाया जाता है और ये शुगर फ्री सिरप है, जिसका इस्तेमाल मुख्य रूप से सूखी खांसी और गले में खराश और नाक बंद होने के इलाज के लिए ये सिरप का इस्तेमाल किया जाता है। ये सिरप बलगम को पतला कर सांस लेना आसान बनाती है। ये मुख्य रूप से वयस्कों के लिए उपयोगी होता है। इसमें क्लोरफेनामीन, डेक्सामेथासोन एंड फेनिलफ्थालीन होता है। ये हर मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाता है। इसकी डोज़ का इस्तेमाल अपने डॉक्टर की सलाह से करें।